तो कैसे हो सब लोग। तो मैं आ चुका और एक नए वीडियो लेके, क्योंकि आज इस वीडियो में तुमको मैं देने वाला हूँ साउंड इफेक्ट। क्योंकि तुम्हें भी पता है किसी भी वीडियो में हम जब तक साउंड इफेक्ट यूज नहीं करेंगे उस वीडियो में थोड़ा सा अधूरापन लगेगा, और यही चीज सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट भी है। अब तुम ये वाला क्लिप देखो एक बार। मुझसे प्यार करती है या नहीं करती है? नहीं, तेरा मुझसे प्यार है या नहीं है? देख, अगर तू ऐसे करेगी ना तो मैं वैसे करूंगा, और अगर तू वैसे करेगी ना तो मैं ऐसे करूंगा। और इसी चीज को हम साउंड इफेक्ट लगा के देखेंगे। मुझसे प्यार करती है या नहीं करती है? नहीं, तेरा मुझसे प्यार है या नहीं है? देख, अगर तू ऐसे करेगी ना तो मैं वैसे करूंगा, और अगर तू वैसे करेगी ना तो मैं ऐसे करूंगा। तो आया ना मजा। अंकुश भाई के साथ साथ टॉप एचपी गेमर भी बहुत ही ज्यादा यूज करते हैं अपने वीडियो में। सभी साउंड का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बहुत साउंड इफेक्ट ये रहे। तो आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आया होगा, और जितने भी मैंने साउंड इफेक्ट दिए हैं वो कभी ना कभी आपके वीडियो में काम तो आएगा ही। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।